आज सकाळ प्रतिटी खबर गुरुत्वपूर्ण से 15टी बड़ खबर रही जहाँ कि आपंकर कम रही वीडियो को संपूर्ण देखि रखु समस्त खबर उपरे नजर रखिपारे। आम रिक्वेस्ट करूँ वीडियो को संपूर्ण देखा सहित अलग सांगसाथी मानक शेयर करूँ। चैनल को नुआ कर चैनल को सब्सक्राइब रखु पाखर सहित बेल आइकन ऑल बटन प्रेस करूँ। प्रतिदिन आम चैनल न्यूज देखा सहित आपण जिला शेयर करूँ। आम चेष्टा करूँ आपण जिलार किसी न्यू न्यू अपडेट इनफॉरमेशन तो आशा करूँ वीडियो निश्चित भाव में आपको बहुत सारा हेल्पफुल हो। वीडियो भल लगी निहत वीडियो गोटे लाइक सहित चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन ऑल बटन प्रेस करने। आज सकाळ प्रथम खबर होची बुलेटिन आरंभ करबा से देश विषय एवं प्रति दुकान को सरकार कले बड़ घोषणा। सूचना अनुसार एणिके केयर बैग अतिरिक्त टंका नहीं पारिबेनी कौन भी दुकान। ग्राहक गोटे अभियोग बैग दाम 20 गुण टंका को नहीं जरिमाना बाबद को दंड गणिबे दुकानी। जहां नहीं सरकार व्यवसाय नुआ कनज्यूम्स एक प्रोडक्ट्स एक्ट नहीं 2019 लागू होगा पर यही अनेक गुरुत्वपूर्ण खबर आसाला। अधिकारी ने साधारण जनता को केंद्र सरकार बड़ घोषणा करछंती जहाकू एबे कड़ाकड़ी भाव पालन किछि दिन तले जड़े उपयुक्त केयर बैग को नहीं उपयुक्त कोर्ट द्वारस्थ हेबा पर एही एक चरमर निष्पत्ति शुणाणी कनक न्यूज एक परामर्श देइचंती जहाकू नहीं ग्राहकर गोटे अभियोग आनिचंती दुकानी। आजिर परवर्ती खबर यूजी नेट परीक्षा आवेदन। सूचना अनुसार यूजी नेट परीक्षा आवेदन फॉर्म आवेदन किपर करेंगे ताहा जानी रखु किंबा आवेदन ऑनलाइन प्रक्रिया रे फॉर्म दाखल करी नथिबा छात्र छात्री माने सानी आवेदन एवं असंपूर्ण फॉर्म को दाखल करि परिबे। एथिपे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को एनईटीसी पक्षर छात्र छात्री को सुजोग दि जाउछि। छात्र छात्री माने अगस्त 22 रु सेप्टेम्बर 10 मध्य वेबसाइट रे ऑनलाइन ले आवेदन करि परिबे। वेबसाइट होछि www.net.nta.nic.in को जाई फॉर्म को आवेदन करि परिबे जार वेबसाइट स्क्रीन ले देखि पारुतिबे। एनईटी पक्षर विभूति प्रकाश पाइछि। विभूति 1 सेप्टेम्बर अपराह्न 5टा पर्यंत फॉर्म दाखल करने सहित से दिन राति 11टा एवं 95 मिनिट सुधा फिल्म दाखल करा जहाकू ने यही सेप्टेम्बर 11 रु 17 तारीख पर्यंत विद्यापीठ त्रुटि संशोधन एवं परीक्षा केंद्र शहर को परिवर्तन करें विभक्ति उल्लेख करा। परवर्ती खबर पुरी बंगलार स्वर उठुची जमी बिक्री यहाँ नहीं सूचना मिली। पुरी रे बंगला धर्मशाला जमी बिक्री को नहीं सबू ओडुआरे विरोधी उठी। यही परिखबरे पुरी जिले में गतकाली तांकर प्रेस विपक्ति सूचना देवाक जाउछंती गरीब लोक माने गरीबों पाई सेमानकर तथ्य साहा नहीं जहाकू नहीं बंगला रे 200 लोकों को ग्रहणी पाई व्यवस्था थिला मात्र एबे सरकार प्रशासन गरीबों पाई 50 गुण अधिक अर्थात पुरी रे 10,000 लोकों को ग्रहणी पाई व्यवस्था करने को जाउछंती और सेतिरे 2,000 गरीब लोकों को रोहणी व्यवस्था हो जाइछि बुली सफेई देइचंती। जिलापाल यही दुर्युक्त एवं आलोचना पाई प्रसंग रे पालिछि। सतरे कौन पुरी रे गरीब पाई जिला प्रशासन श्रीमंदिर प्रसंगरू तरफ बदौथिया पुरी रे कौन गरीबों को सुविधा मिलुछि। परवर्ती खबर एसएच ग्रुप महिला को नहीं एक बैठक विस्तार करथिले सरकार जहाकू नहीं समस्त महिला मानक कथा को नहीं एबे बैठक बड़ घोषणा करछंती जेहेतु किछि दिन तले समस्त को 10,000 टंका नाखा बंटन करा जायतिला जहाँकि एबे कृषि ऋण को नहीं बंटन उपरे एबे गठित करा जायछि। समस्त को पुणी कृषि ऋण जमिति छाड़ मिलुछि सेहीपरि एबे लॉकडाउन पाई कृषि ऋण सहित एबे एसएचजी ग्रुप रे ऋण छाड़ मिलवाक जाउछि जार एक बैठक रे बड़ घोषणा करी कहिसंती सेही सब को एबे सरकार एसएचजी ग्रुप महिला मानक बड़ पदक्षेप रही जार एक महिला माने
प्रत्येक पंचायत को नहीं अभियोग करिसेंती। सचनांचे कहते महिलांकर कृषि ऋण छाड़ बाबद को पदक्षेप नेबू जहां नहीं सरकार बड़ घोषणा करिसेंती। परवर्ती खबर पीएम किसान चुआरे एबे आसिला बड़ घोषणा। सचनांचे राज्य में 51 लाख चाषी मध्य चैत वर्ष पर्यायर प्राय 35 लाख चाषी मान सहायता राशि बाबद को 2टी किस्त 4000 टंका लेखा बंटन कराजिबो। या सहित राज्य में बिहन सार और कीटनाशक किनिबा क्षेत्र में कृषि क्षेत्र अजित मजबूत रहियो बोली मोदी सरकार कहते, जहाँकि सरकार आशा रखिंटे। एबे तेबे सूचना पर्यंत केवल जो चाषी मान आधार कार्ड बैंक खाता और अन्य विवरण ठीक रही अर्थ को नहीं एबे टंका देवे सरकार, जहाँ को नहीं सरकार चिंता करिसेंती। सूचना जुगे जो सरकार को 2019 यह योजनाटी आरंभ करा जायतिला। राज्य में 51 लाख ऊर्ध्व चाषी को कालियायोजन टंका जमीती अंतर्भुक्त करा जायतिला। सेहीपरि पीएम किसान योजन सरकार कृषि समय को अंतर्भुक्त करी एथिरे 75 लाख चाषी मान को टंका देवाक लक्ष्य रखिंट। तेबे राज्य में 34 लाख चाषी कालियायोजन जमीती सहायता पाई एवं 3,81,000 अयोग्य चाषी बाबद पड़ी। परवर्ती खबर आजिर पाणीपाग। सचनांचे उत्तर बंगोपसागर में आज एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। आउ एक प्रभाव में आज 26 तारीख पर्यंत राज्य में विभिन्न स्थान में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। विशेषकर उत्तर ओडिशा और उत्तर उपकूल ओडिशा रे विभिन्न स्थान में वर्षा होबार संभावना रही। यह दृष्टि रखी 13टी जिला को ll जारी करा जायछि। पाणीपाग विभाग पक्षरु कहते बालेश्वर, भद्रक, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जाजपुर, ढेंकानाल, केउंझर, सुंदरगढ़, देवगढ़, झारसुगुड़ा, पुरी और अनुगुल जिले में ll जारी करा जायछि। जहां नहीं सेहीपरि आसंता काली बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, मयूरभंज, केउंझर और ढेंकानाल में प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। परवर्ती खबर बीजेपी पक्षरु निर्वाचन लड़ाई पर निवेदन। जहां को नहीं एबे नेतृत्व को नहीं बीजेपी जेडीयू को और एलपीजी को मिलित होई बिहार निर्वाचन लड़ाई चली। आज यह स्पष्ट करछंती बीजेपी जातीय सभापति जेपी नड्डा। यही घोषणा दे एनडीए फाट थिबाकु नहीं जो चर्चा होइथिला सेतिरे पूर्णछेद रही। बिहार बीजेपी प्रदेश में कार्य समिति बैठक जोगदे वीडियो कॉन्फ्रेंस माध्यम यह घोषणा करिसेंती नड्डा। अक्टोबर और नवेम्बर मासरे हेबाकु जाउथिबा बिहार विधानसभा निर्वाचन पाई नड्डा कहते आमे मिलेमिशे निर्वाचन को लड़िबू आ जितबू। निर्वाचन को नहीं बिहार जेडीयू और एलजेपी को माध्यम मतमत देखाई देवाकू जाई नड्डा एहीपरि बयान सामना को आसी। एलपीजी एवं नीतीश को नेतृत्व उपरे प्रश्न उठाई बेले जेडीएस को एवं केवल बीजेपी की सहायता मेंट अच्छी बोली दल कहूची। परवर्ती खबर मागणार मिलिबो कोरोना वैकेंसी। सूचना अनुसार रूस रे एबे कोरोना वैकेंसी आविष्कार करथिया बेले ब्रिटेन ऑक्सफोर्ड रे एक यूनिवर्सिटी वैकेंसी उपरे सारा विश्व में आशा रही। यह भारत में उत्पादन करने पूर्व सीएससी इंडस्ट्री अनुमति मिल सारी एवं या सहित वैकेंसी को नहीं एक बड़ खबर शुणा मिली। केंद्र सरकार सेयानकोर इंडस्ट्री भाव वैकेंसी किणी लोकों को मागणार देवाकू योजना करने को कहुई। भारतीय गणमाध्यम आज तत् एक रिपोर्ट अनुसार सरकार सीओर्स को नहीं इंडस्ट्री ठारू वैकेंसी किणी लोकों को मागणार जोगाई देवाकू योजना करछंती। जहाकू ने एबे बड़ घोषणा करी सोशल मीडिया भाइराल होबाकू लगी। परवर्ती खबर एबे राउरकेला नहीं बड़ खबर आसिला। सपांत शनिवार और रविवार सटडाउन को नहीं विभिन्न थाना पुलिस पक्षरु अंचल में अभियान मानक साबाड़ करने को पुलिस प्लेटिन व्यवस्था कड़ाकड़ी जारी रही। राउरकेला रे बिश्रा छक, उदित नगर छक एवं पानपोष छक, सेक्टर 2 रे बिजू पट्टनायक छक और सरग नगर माँ मंगला छकरे थाना गाड़ी एवं पुलिस कर्मचारी माने उपस्थित रही हेलमेट मास्क आदि पिंधि नथिबार अनुमान करुचंती। युवक पीढ़ी माने दायित्व न करी सेमानक मास्क परिधान अपील रे रही। सेही भली सहब नगर अन्य माने छकरे पीआरसी रे वैकेंसी रे पुलिस कर्मचारी माने
भयभीत एवं सटडाउन समय बाहर बुलाबुली न करने परामर्श देथिया परे भी पिंधिबाकू मास्क अनुमोदन करछंती। आसंता काले एहिबरी किछि नुआखाई जोगु सटडाउन कोहल करा जायथिला। अन्य माने अर्थात बाहर रे बुलाबुली प्रकाश पाउछ। एसबीआई आनिला 7.50% दर रे लोन आनिला, जहाकु ने एबे भारतीय स्टेट बैंक जरिया आपनक स्वप्न को पूर्ण करने को चाहते। आश्चर्य लगुले भी द्वंद्व रे पड़िथांती आवश्यक नहीं, जहाकु ने एकदम सत कहूची बैंक, जहाकु एबे बैंकर निजर यूनिक आप जरिया आपण माने एही लोन को उठेई पारिबे। कम सुदरे लोन ऑफर को नहीं देइची। यह केवल एतिक नुहे, गाड़ीर आयस्क उपरे मध्य खास डिस्काउंट मिलिबो। सेहीपरि क्रेडिट कार्ड नेबा मध्यरे 6500 टंकार रिचार्ज भाउचर भी मध्य मिलिबो। या सहित हेउची ऑफर अनुसार जदि आपण माने पोस्टपेड रे गाड़ी किनिबाकू भाबुचंती ताहाले लोन आप मध्य भी 7.50% दर रे आपण माने लोन मिल जिवो, जाफल कि आपण माने लोन करबा सहित गाड़ी भी किनी पारिबे। परवर्ती खबर, कोरोना काल रे मागणा रे मिलिबो चाकरी। सूचना जे आगामी 1000 दिन मध्य देश रे प्राय 4,05,000 ग्राम रे एक बड़ परिवर्तन हेबाकू जाउची। आगामी 1000 दिन मध्य 4,05,000 ग्राम गुड़िक युवक ठारू आरंभ करी महिला मानक पर्यंत समस्त नूतन सुजोग सृष्टि हेबो। एही योजना अधीन रे 20 लाख नूतन नियुक्ति सृष्टि हेबो। विशेष कथा हेउची एही चाकरी गाँव रे हेबो। युवक मानक निज गाँव रे गाँ छाड़ी एवं सहर को जीवाक पड़ो नहीं। केवल एतिक नुहे, 1000 दिन पर गाँव रे लोक मैंने प्रत्येक काम पाई सहर को जीवाक आउ पड़ो नहीं। कारण कहीं बुलाबुली पड़ाकू हेब नहीं, कहीं ग्राम गुड़िक डिजिटाइजेशन एवं सहित यह संभव हेब नहीं बोली वर्तमान देश में प्राय 1,05,000 ग्राम रे ऑफिस एवं स्थापन कार्य हेबाकू जाउची। परवर्ती खबर, नुआखाई रे अभिनंदन जणाइले मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। सूचना अनुसार ओडिशा रे रिपोर्ट अनुसार आज होउची पश्चिम ओडिशा रे एक गण पर्व नुआखाई। एही अवसर रे मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक समस्त को अभिनंदन जणाउछंती। से ट्वीट करी समस्त को नुआखाई रो जुहार बोली कहिसंती। समस्त को संबलपुरी भाषा रे एही ट्वीट करी करुथुआ बेले समस्त को दुख सुख रे से शामिल हेबाकू कामना भी करछंती, जाहाकू नै ट्वीट मध्य से समस्त को शुभेच्छा जणाइछंती। परवर्ती खबर, कोरोना माड़ में प्रभावित राष्ट्रीय बैंक बड़ घोषणा। सूचना अनुसार कोविड-19 कोरोना मारे प्रभावित होता जाउची। देश में राष्ट्रीय बैंक पीएफ रे कोरोना जो प्रभावित होगा जाउची। एही पीएफ सब गुड़िक समित समान। एहिपरि परिस्थिति रे पीएफ सब गुड़िक बेस जरूरी सूचना दे पड़ती, जहाकू नहीं सरकार सहायता करुँच। तेणु आसंता 2 वर्ष रे देश में राष्ट्रीय बैंक को नहीं बैंक गुड़िक निमंते 2,01,000 कोटी टंकार सबु पंजीकरण हेबाकू जाउची, जहाकू नहीं सहायता आवश्यक होउथाकू नहीं मिसुआट रे एबे इस्टेंस को नहीं सर्वे पक्षर एक रिपोर्ट आकलन करा जायची। परवर्ती खबर, एक्सचेंज लिखियो शिल्प श्रमिकों को पाइबे भत्ता। सूचना अनुसार कोरोना महामारी प्रभाव में नियुक्त होइतिबा शिल्प क्षेत्र में श्रमिकों को क्षेत्र सरकार बेकारिया भत्ता देबे। कर्मचारी हाराहारी 3 मास दरमा 50% अर्थराशि प्रकाश आकार में दिज्व। ए संपर्क में एक प्रस्ताव को कर्मचारी राज्य बीमा निगम रे एआईसी रे बोर्ड मुख्य मुहूर्त नहीं एक मंजूर करएसआरआई रे बोर्ड पक्षर मंजूरी प्रदान करा जायछि। श्रम श्रमिक संतोष कुमार गंगाधर अक्षरे यह बैठक होइतिला। प्रस्ताव अनुसार चैत वर्ष मासरे 24 रु आसंता डिसेम्बर 31 मध्य जो शिल्प श्रमिक माने नियुक्ति हराइचंती एवं हराइतिबा आशंका रही सेमानकु एही भत्ता दियाजिबो। ईएस एवं आईसी आकलन करितबे एक 81 श्रमिकों को यही भत्ता पाइबे। परवर्ती खबर, पीएम किसान योजना। पीएम किसान योजना आसिला बड़ घोषणा। सूचना अनुसार समस्त किसान अधिकारी को मिलिबो किसान क्रेडिट कार्ड, जहाँकि मोदी सरकार बड़ घोषणा करचंती। एबे सूचना अनुसार पीएम किसान योजना समस्त चाषी मान को मिलिथिबा टंका को नहीं पुणी घोषणा करचंती 2000 टंका देवाकू जाउचंती थर्ड किस्तिर माने थर्ड इंस्टॉलमेंट रे मिलिबो। सूचना अनुसार समस्त चाषी मान को बहुत बड़ घोषणाटी करचंती मोदी सरकार। परवर्ती खबर, आसंता 23 तारिख में उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में आउ एक लघुचाप सृष्टि होबार संभावना रही। यार प्रभाव में आसंता 24 और 25 तारिख उपकूल एवं अभिरंत ओडिशा रे प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो बोली
पाणीपाग विभाग पक्षर सतर्क सूचना जारी करा जाय। लघुचाप जुगु 23 तारिख राति रे वर्षा आरंभ हेबो। 24 तारिख रे बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, मयूरभंज, केउंझर एवं ढेंकानाल जिले में केतक स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। सब जिला पाणीपाग विभाग पक्षर एलर्ट जारी करा जायछि। एही समय रे अनुगुल, संबलपुर, मालकानगिरी, कोरापुट, कलाहांडी, कंधामाल, सुंदरगढ़, देवगढ़ एवं नवरंगपुर जिले में प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही।